अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब लोगों को खुशामदीद करते हैं आपके अपने चैनल देसी डॉक्टर में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कार्डामम फॉर कफ एंड कोल्ड क्योर, यानी कि सर्दी और खांसी के इलाज के लिए इलायची का इस्तेमाल। सीने की जकड़न, गले की सोजिश और खुश्क खांसी आजकल बहुत ज्यादा फैली हुई है, जिसकी शिकायत अक्सर लोग करते दिखाई दे रहे हैं। ये तमाम ऐसी बीमारियां हैं जिनमें अक्सर ही इंसान मुब्तला नजर आता है। बज़ाहिर आम होने वाली बीमारियां हैं, लेकिन इनके होते ही मुश्किलात की एक लाइन से लग जाती है, जिनमें खाना ना खाने का दिल चाहना, मुंह का जायका तब्दील हो जाना, बेआरामी और गले में दर्द होना वगैरह शामिल हैं। माहिरीन सेहत के मुताबिक इन तमाम तकालीफ का इलाज घर के किचन में मौजूद चंद चीज़ों से बआसानी किया जा सकता है, और इन्हीं में से एक चीज़ इलायची है। इलायची को चबाने से इसमें से तेल निकलता है, जो कि निज़ाम के लिए बेहद मुफीद होता है। ये गले की तकलीफ, खांसी और सर्दी जैसी बीमारियों से भी निजात दिलाती है। एक छोटी सी सब्ज इलायची में चंद ऐसे ग़िज़ाई अज्जा मौजूद होते हैं जो इंसानी सेहत को तंदुरुस्त और तवाना रखने में मदद फराहम करते हैं। खांसी से निजात पाने के लिए एक चुटकी इलायची पाउडर, एक चुटकी नमक, एक चाय का चम्मच घी और आधा चाय का चम्मच खाली शहद लें, और इन तमाम अशिया को मिक्स करके खा लेने से खांसी में 100% आराम आता है। खुश्क खांसी को दूर करने के लिए सब्ज इलायची और लौंग को मिलाकर खा लेने से खुश्क खांसी से बहुत जल्द आराम मिल जाता है। इलायची का इस्तेमाल खांसी और सीने की जकड़न के लिए भी बहुत मुफीद होता है। खांसी के साथ ही सीने की जकड़न के आराम के लिए इलायची और मिश्री 1 और 3 के तनासब से लें, यानी कि जितनी इलायची आप लेंगे उससे 3 गुना ज्यादा मिश्री लें। इसके बाद दोनों अशिया को अच्छी तरह पीस लें, और फिर इस पाउडर को दिन में 3 मरतबा 1 चाय के चम्मच 1 गिलास पानी के साथ खा लेने से मौसम नताइज हासिल होते हैं। सर्दी लग जाने की सूरत में इससे बचाव का आसान तरीका ये है कि इलायची की चाय बनाकर पी ली जाए। ये सर्दी को दूर करने के लिए बेहतरीन और आसान अमल साबित होता है। इसके अलावा माहिरीन सेहत का कहना है कि गले की सोजिश, खांसी, नज़ला और दीगर गले की बीमारियों से बचाव के लिए अपने खानों में इलायची का इस्तेमाल बाकायदगी से करें। गले की बीमारियों के अलावा इलायची और भी दूसरी बीमारियों के लिए मुफीद होती है, जिनमें बदहजमी, सांस और मुंह की बदबू को खत्म करना, तेजाबियत की शिकायत, ब्लड प्रेशर और दिल के अमराज से बचना शामिल है। तो इस तरह इलायची को इस्तेमाल करके आप भी ये फायदे हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं आपको ऐसे ही मजीद हेल्थ टिप्स वाली वीडियोस मिलते रहें, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारी वीडियोस को लाइक किया करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ लाजमी शेयर किया करें, ताकि वो भी इससे फायदा उठा सकें। अगली वीडियो तक के लिए रखिएगा अपना ख्याल, हमें दीजिएगा इजाजत। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।